हेलो फ्रेंड्स, स्प्रे पंप रिपेयरिंग इस यूट्यूब चैनल पर मैं आपका दोस्त दत्ता डेमकर आप सभी दोस्तों का एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। दोस्तों, इन दोनों मोटर से एक मोटर बहुत ही ज़्यादा साउंड दे रही है, तो चलो इसे ओपन करके देखते हैं इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है। ये देखिए, ये मोटर बहुत ही ज़्यादा साउंड दे रही है। इसमें भी साउंड का प्रॉब्लम है लेकिन कम है। तो चलो इन दोनों को ओपन करके देखते हैं इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है। दोस्तों, ज़्यादातर प्रॉब्लम ये होता है कि ये दोनों बेरिंग है वो ख़राब हो जाते हैं, जाम हो जाते हैं, उसकी वजह से मोटर ज़्यादा साउंड देती है। लेकिन इसके अंदर ये प्रॉब्लम नहीं है। इसके अंदर इस शॉफ्ट में अंदर की साइड से और एक छोटी बेरिंग होती है, वो बेरिंग ख़राब है। ये दोनों बेरिंग बिल्कुल ठीक है। इसके अंदर के छोटी बेरिंग ख़राब है। तो दोस्तों, वो छोटी बेरिंग हमें चेंज करनी नहीं आती है क्योंकि वो अंदर की साइड होती है और वो बेरिंग मिलती भी नहीं है। तो ऐसे टाइम हमें इसकी मोटर चेंज करनी पड़ेगी। तो दोस्तों, मेरे पास स्प्रे पंप की पुरानी मोटर है, तो मैं इसे लगवा देता हूँ। हम कभी ये नए मोटर लेंगे तो 700 रुपये हमें लगेगी। तो मेरे पास की एक पुरानी मोटर में इसे अल्टर कर देता हूँ। ये देखिए, इस मोटर में बिल्कुल भी साउंड नहीं है और ये देखिए इसमें कितना साउंड आ रहा है। तो दोस्तों, सबसे पहले हम इसकी ये बेरिंग निकाल लेते हैं। उसके बाद ये दोनों स्क्रू ओपन कर लेते हैं। और दोस्तों, मेरे पास ये मोटर थी अच्छी कंडीशन में, बिल्कुल ठीक मोटर है। तो ये मोटर मैं इसमें अटैच कर लेता हूँ। इसका प्लस माइनस का कोई मसला नहीं होता है। कौन सा वायर किधर भी जोड़े तो मोटर पानी देने वाली है। ये मोटर हम इस जगह पर लगा लेते हैं और इसके दोनों स्क्रू लगा लेते हैं। उसके बाद ये बेरिंग हम इसमें लगा लेते हैं। उसके बाद ये दोनों वायर हमें इस मोटर में अटैच कर लेने हैं।
ये देखिए हमने इसके वायर अटैच कर लिए। उसके बाद इस हेड में अंदर की साइड थोड़ा ग्रीस लगा लेते हैं। और उसके बाद ये मोटर इसमें अटैच कर लेते हैं। तो दोस्तों अब हम इसका साउंड चेक करके देखते हैं। ये देखिए बिल्कुल भी इसमें साउंड नहीं आ रहा है। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर देना, साथ ही चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। और दोस्तों मेरे चैनल पर आपको ऐसे ही बहुत सारे स्प्रे पंप के वीडियो देखने को मिल जाएंगे, उसके लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। थैंक यू फ्रेंड्स।